नाम आशीष शेख है, मैं कायरोप्रैक्टर थेरेपिस्ट नवी मुंबई फिंगर बेनिफिट्स। आप सभी लोगों का स्वागत हो। जो पेशेंट आज एक आए, उनका ट्रीटमेंट हुआ है। आज हम उनकी जबानी से उनको पूछते हैं कि आज उनको कितना बेनिफिट हुआ इस ट्रीटमेंट लेने से और उनको कितना फायदा है। तो चलिए, हाय सर, हाउ आर यू? मेरा नाम बिरुदेव कोकरे। बहुत अच्छा लगा मेरे को। आपको अभी यहाँ पे जो थेरेपी, आपको जो ट्रीटमेंट दिया गया है, तो आपको अभी कितना इसमें बेनिफिट लगा? आपको कितना अभी यहाँ पर 80% 90% फर्क पड़ा है? 100%। 100% आपको बेनिफिट हुआ है। तो अब हमारे गाइस, हमारे फॉलोअर्स को आप रिकमेंड करोगे यहाँ आके ट्रीटमेंट लेने के लिए? तो आप रिकमेंड करोगे कि ट्रीटमेंट ले? हाँ, करेंगे। तो आप आपका इंटरव्यू देने के लिए, यहाँ पर आने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। तो गाइस, के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे अगली वीडियो में।